बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम अहबाब को अपने हिफ्ज़ और अमान में रखे। दोस्तों, अगर आप में से किसी भी दोस्त को बहुत ज़्यादा हिचकी लगती हो और बार बार अक्सर जब आप खाना खाते हो तो आपको हिचकी अगर लग जाती हो, तो फिर आपने क्या करना है कि मिल्क साल 1 की एक खुराक आपने हर हफ्ते के बाद रिपीट करनी है। और फिर मिल्क साल 30 को आपने 5 ड्राप्स रोज़ाना 3 टाइम यूज़ करने हैं। और मैग्नीशिया फास्ट 30 पोटेंसी में लेकर 5 ड्राप्स रोज़ाना आपने 3 टाइम यूज़ करने हैं। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपको आराम भी आ जाएगा और दोबारा आपको ये प्रॉब्लम भी नहीं होगी। मेरी ये वीडियो आपने अपने तमाम दोस्तों तक ज़रूर शेयर करनी है। नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होती है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।